माना कम भागना ज्यादा फ्री फायर का हस्ती मैं मालूम के किधर से आता केप टाउन बेबी मैं तुम लोग को खेलना सिखा रहे लाई भाई आने तो पेटी ये नोब के बच्चे मेरे सामने बन रहे क्रेजी मैं फ्री फायर का हस्ती ब्रो आगे ले पहले वो पे गलती लो मेरे टावर पे मारा एक बच्ची को मेरे गानों पे पब्लिक हिलती ब्रो फ्री फायर का हस्ती ब्रो में हो गया मैं नो बड़ा था रिप्रेजेंट में करता ये गेमिंग को ये नो बड़े खेलते नकली सो ये गेम नहीं गैंगस्टर है तू हारने का मास्टर है गेमिंग में करेला रावल से पर मैं कड़क सा रैपर है मैं उठाता पास वाली वेक्टर है